तो दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप ओप्पो A76 फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, यदि आप ओप्पो A76 का फ़ोन यूज करते हैं और आपका फ़ोन का आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है या आपका स्पीकर फट गया है, तो यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो। यह सेटिंग बंद होगा। इसको ऑन करते ही आपका ओप्पो A76 का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। एक और ऐसे ही इम्पोर्टेंट सेटिंग बताऊँगा, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपके फ़ोन में कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप ओप्पो A76 का फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ एकदम कम हो गया है, चाहे बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको आना है एडिशनल सेटिंग में, देन एसेबिलिटी में आना है, देन आपको हियरिंग पे तीसरे नंबर पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आने के बाद आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग करना है मोनो ऑडियो। यह सेटिंग बंद होता है तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करने से आपका साउंड बहुत बूस्ट होता है, बहुत ही इन्हेंस हो जाता है, तो आपका आवाज़ इससे बहुत बढ़ेगा। तो फर्स्ट सेटिंग करने के बाद अब आपको बैक आना है। चलिए दूसरा सेटिंग बताता हूँ। यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन में आना है और मीडिया को फुल कर देना है। यहाँ पर मीडिया कम हो जाता है, इससे भी आपका आवाज़ स्लो हो जाता है। तो चलिए कर देते हैं। यहाँ पर मीडिया को फुल करने के बाद बैक आना है, मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग। यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन आएगा, आपको सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन। तो चलिए डेवलपर ऑप्शन लिख देते हैं, देन आपको इस पर क्लिक कर देना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है, अबाउट फोन में जाने बाद वर्जन पर जाने बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब आपको नीचे आना है, तो चलिए नीचे आते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, यह आपके एंड्रॉयड फ़ोन में बंद होता है, तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करने से आपका स्पीकर फटा हो, चाहे आपके साउंड से बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रहा होगा, तो ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, यही आपको ओप्पो A76 के 3 इम्पोर्टेंट सेटिंग करने थे, जिसके बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।